आज के वीडियो है नॉइस की तरफ से एक कॉम्पैक्ट ब्लूटूथ स्पीकर को लेकर, जो है नॉइस जेस्ट 5 वॉट ब्लूटूथ स्पीकर। यह स्पीकर दो वेरिएंट में मिलता है, एक 3 वॉट और दूसरा है 5 वॉट। 5 वॉट स्पीकर का प्राइस है 1300 रुपये के अंदर, जो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू टेक्नो फॉर यू। नॉइस जेस्ट 5 वॉट ब्लूटूथ स्पीकर का रिव्यू में फर्स्ट हम बात करेंगे स्पीकर के क्वालिटी को लेकर। मटेरियल तो बहुत बढ़िया मिल जाता है। स्पीकर के फ्रंट में नॉइस लोगो के साथ ग्लॉसी नायलॉन कोटिंग, जो दिखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। बैक साइड पे गुड क्वालिटी प्लास्टिक मिल जाता है। स्पीकर के साथ एक स्ट्रैप मिल जाता है एंड स्पीकर बहुत ही हैंडी है, इजीली ये कैरी किया जा सकता है। ओवरऑल स्पीकर क्वालिटी बहुत ही बढ़िया मिल जाता है। IPX7 सर्टिफाइड होने के कारण ये स्पीकर स्प्लैश प्रूफ है और उसके साथ अंडर वाटर भी ये स्पीकर सरवाइव कर सकता है। स्पीकर में प्रोटेक्शन बहुत ही बढ़िया मिल जाता है। मेन पार्ट मतलब साउंड क्वालिटी की बात करेंगे तो ये स्पीकर ब्रांड की तरफ से पहला एक स्पीकर है जिसमें साउंड क्वालिटी परफेक्टली बैलेंस्ड मिल जाता है। साउंड सेपरेशन बहुत ही अच्छा सुनने को मिलता है और बेस एंड ट्रिपल कॉम्बिनेशन भी अच्छा मिल जाता है। इंडोर और आउटडोर यूज के लिए स्पीकर इनफ लाउड रहता है और हाई बेस ट्रैक के लिए बेस सेट भी परफेक्टली मिल जाता है एंड फुल वॉल्यूम में भी साउंड डिस्टॉर्शन नहीं रहता है। साउंड क्वालिटी सेगमेंट में स्पीकर को 8 आउट ऑफ 10 मिलता है। फंक्शनल बटन रेस्पॉन्स क्विक इनफ है। डिवाइस ऑन से कनेक्ट होने के लिए 3 सेकेंड टाइम लेता है। म्यूजिक प्ले, पॉज, ट्रैक चेंज 2 सेकेंड के अंदर रिस्पॉन्स करता है।
ब्लूटूथ के अलावा ऑक्स ऑप्शन भी मिल जाता है और ब्लूटूथ वर्जन 5.0 जिससे इजीली 35 से 40 फीट तक ब्लूटूथ रेंज मिल जाता है। सो आउटडोर यूज के लिए रेंज का कोई इशू नहीं रहता है। TWS मोड से 2 नॉइज टेस्ट स्पीकर कनेक्ट करके स्टीरियो चैनल भी क्रिएट किया जा सकता है और ये स्पीकर ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के लिए भी रिस्पॉन्स अच्छा करता है। ऑडियो एंड वीडियो डिले बहुत ही कम मिलता है। इसके अलावा मूवीज के लिए ये एक परफेक्ट स्पीकर है। बैकअप के मामले में भी ये स्पीकर सही है, जैसे 50 to 70% वॉल्यूम में 7 से 8 घंटे और फुल वॉल्यूम में करीब 6 घंटे नॉन स्टॉप बैकअप दे सकता है ये स्पीकर। और माइक्रो USB चार्जिंग पोर्ट रहने पर नॉइज जेस्ट 2.5 से 3 घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। हैंड्स फ्री कॉल्स के लिए माइक्रोफोन रिस्पॉन्स एवरेज मिलता है। सो इंडोर यूज के लिए तो सही है ये स्पीकर, बट आउटडोर कॉल्स के लिए कॉलिंग परफॉर्मेंस एवरेज रहता है। सो ग्रेट डिजाइन, हैंडी लाइट वेट स्पीकर, डुअल मोड, गुड फॉर कॉल्स, गुड बैटरी बैकअप एंड उसके साथ 5 वॉट लाउड एंड क्लियर साउंड क्वालिटी नॉइज जेस्ट स्पीकर को परचेस करने का रीजन रखता है। सो अगर आपको ये स्पीकर पसंद आया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इस स्पीकर को परचेस कर सकते हैं, ताकि आगे जाके मैं आपके लिए और भी ऐसे वीडियोस ला सकूं। सो मिलते हैं अगले वीडियो पे कोई दूसरे प्रोडक्ट के साथ। टिल देन, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।